एक जंगल में टॉनी चिड़िया और पीनू चिड़िया अपने माता पिता के साथ रहती थीं। पीनू चिड़िया बहुत खूबसूरत थी, जबकि टॉनी चिड़िया सांवली रंगत की थी और उसके मुंह पर दाग धब्बे और दाने थे। पीनू चिड़िया हमेशा टॉनी चिड़िया का मजाक उड़ाया करती और उससे कहा करती थी, इतनी काली हो तुम, जो भी चेहरे पर लगा लो काली ही रहोगी। मुझे देखो, मैंने अपने मुंह पर कोई भी क्रीम नहीं लगाई, मैं फिर भी खूबसूरत हूँ। दीदी, मेरा मजाक तो मत उड़ाया करो। हाँ बेटा पीनू, ये बहुत गलत बात है। तुम क्यों हर वक्त अपनी छोटी बहन का मजाक उड़ाया करती हो? खूबसूरत या बदसूरत होना हमारे अपने बस में तो नहीं। आइंदा मैं ना सुनूं कि तुमने उसका मजाक उड़ाया है। हाँ पापा, मैं इसका मजाक नहीं उड़ाऊंगी। वैसे भी ये तो इतनी खूबसूरत है नहीं कि मेरे साथ हंसे खेले और मेरे साथ बैठा करे। मेरी तो और फ्रेंड्स हैं, वो भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत है मेरी तरह। स्कूल में भी सब टॉनी चिड़िया से खिंचे खिंचे रहते, क्योंकि उस बेचारे की सांवली रंगत किसी को अच्छी ना लगती। एक दिन दोनों बहनें स्कूल से घर आईं तो उनकी माँ ने उनको कहा, अरे बेटा, तुम्हारी खाला की बेटी की शादी तय हो गई है। कल हम सबको शादी पे जाना है। तुम दोनों स्कूल की छुट्टी कर लेना और अच्छे कपड़े पहन के तैयार हो जाना। कल हम सब चलेंगे शादी पर। बड़ा मजा आएगा, हम शादी पे जाएंगे, बड़ा मजा आएगा, हुर्रे। पीनू चिड़िया और टॉनी चिड़िया दोनों शादी का सुनकर बहुत खुश हो जाती हैं और सोचने लगती हैं कि वो कल शादी पर कौन से कपड़े पहनेंगी। सुबह होते ही वो दोनों जल्दी से तैयार हो जाती हैं और फिर अपने माता पिता के साथ अपनी खाला की बेटी की शादी में जाती हैं। वहाँ सब टॉनी चिड़िया की सांवली रंगत को देखकर उसका बहुत मजाक उड़ाते हैं। वो बेचारी बहुत उदास होकर घर वापस आती है और बहुत रोती है। मैं क्यों इतनी सांवली हूँ, सब मेरा मजाक उड़ाते हैं, कोई भी मुझे अपने साथ खेलने नहीं देता, सब मुझसे दूर हो जाते हैं। मैं इतनी काली हूँ, इतनी बदसूरत हूँ, मैं क्या करूँ। दिन ऐसे ही गुजरते जाते हैं। एक दिन पीनू चिड़िया और टॉनी चिड़िया स्कूल जा रही होती हैं कि रास्ते में उन्हें एक जख्मी कुत्ता नजर आता है। वो बेचारा बहुत बुरी हालत में जख्मी हुआ होता है। टॉनी चिड़िया पीनू चिड़िया से कहती है, अरे दीदी देखो, ये बेचारा कुत्ता कितनी जख्मी हालत में पड़ा है, हमें इसकी मरहम पट्टी कर देनी चाहिए। अरे तुम पागल हो गई हो, हमारे हाथ खराब हो जाएंगे अगर हमने इसको हाथ लगाया। देखो तो सही, सारा खून बह रहा है इसका, कोई ज़रूरत नहीं है इसको हाथ लगाने की। चलो स्कूल चलते हैं, हमें देर हो रही है। लेकिन टॉनी चिड़िया जो बहुत रहम दिल थी, उसका दिल नहीं चाह रहा था कि वो उस कुत्ते को जख्मी हालत में यहाँ छोड़कर स्कूल चली जाए। टॉनी चिड़िया ने उसे उठाया और उसके जख्मों पर मरहम लगाने लगी। उसके बाद उसने अच्छी तरह से मरहम पट्टी कर दी। जैसे ही पट्टी की तो उसके बाद पूरी फिजा में धुआं फैल गया। टॉनी चिड़िया परेशान हो गई कि ये किस चीज़ का धुआं है। अचानक वहाँ एक बड़ा सा जिन नमूदार हुआ। अरे प्यारी चिड़िया, वो कुत्ता असल में मैं ही था। मैं जख्मी हालत में पड़ा था, तुमने मेरी मरहम पट्टी की। तुम बहुत ही नेक और रहम दिल हो। कहो क्या मांगती हो, तुम जो चाहोगी तुम्हें वो मिलेगा। अरे वाह, आप प्लीज़ मुझे खूबसूरत बना दीजिए। देखिए मैं कितनी सांवली हूँ, कोई भी मेरे साथ नहीं खेलता। ठीक है प्यारी चिड़िया। ये कहते ही वो भूत मंत्र पढ़ता है और टॉनी चिड़िया के ऊपर फूंक देता है, जिससे टॉनी चिड़िया इंतहाई खूबसूरत चिड़िया बन जाती है। टॉनी चिड़िया उस भूत का शुक्रिया अदा करती है और अपने घर वापस चली जाती है। और मेरे प्यारे दोस्त, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हंसी खुशी रहने लगते हैं।